ये देखो पैकेट में कौन है। ये देखो कुरियर से आया है ये लड़का। इसको फ्लिपकार्ट से मंगाया गया है। वॉशिंग मशीन की जगह ये वॉशिंग मशीन का है और वॉशिंग मशीन की जगह ये बच्चा को भेज दिया गया है। यही बच्चा जो है सारा कपड़ा धोएगा। कंपनी का कहना है कि यही हेयर का वॉशिंग मशीन यही है। यही बच्चा आपका सारा कपड़ा धो देगा। हम लोग अभी अनपैक किए हैं और इस बच्चे को पाए हैं। क्यों बच्चा, मज़ा आ रहा है? कपड़ा धोएगा ना? कपड़ा धोएगा? हाँ धोएगा, कपड़ा धोएगा यही बच्चा। आप लोग को भी मंगवाना है तो हेयर का वॉशिंग मशीन ऑर्डर कीजिए। ऐसा बच्चा आएगा, सारा कपड़ा धो देगा। इसमें ड्रायर भी लगा हुआ। मार रहा है ये बच्चा मार रहा है। ये देखिए ये बच्चे को, ये बच्चा इसी में हंसो नहीं रे। ऊपर में तुमको जाके कपड़ा सुखाना होगा।